आजकल बहुत सारे लोगों को एक समस्या है कि उन्हें सुबह उठते ही छींकें आनी शुरू हो जाती हैं, और एक नहीं लगातार कई छींकें आती हैं। कहीं भी धूल मिट्टी का संपर्क होता है उन्हें तुरंत छींकें आनी शुरू हो जाती हैं। इससे उन्हें शर्मिंदगी भी महसूस होती है। कहीं भी हम बैठे हों, एसी में बैठे हों तो भी उन्हें छींकें आनी शुरू हो जाती हैं। ऐसे लोगों में पारिवारिक कारण भी होते हैं कि उनके परिवार में इस तरह की हिस्ट्री होती है, लेकिन नॉर्मली ज़्यादा इसके कारण मिलते नहीं, क्योंकि ये एक एलर्जी है और एलर्जी के कारण नहीं ढूंढे जा सकते। लेकिन इसका इलाज बहुत ही आसान है, ज़्यादा दवाई लेने की ज़रूरत नहीं है, एलोपैथी की बहुत सारी दवाइयाँ खाने की ज़रूरत नहीं है। इसका हम घरेलू उपचार ही कर सकते हैं। जैसे हमारे घर पे बादाम रोगन तेल है, उसकी 2-2 बूंदे डालें। सुबह नहाने के बाद घर से निकलने से पहले 2-2 बूंदे नाक में डालें, रात को सोते समय डालें। और बादाम रोगन तेल से ज़्यादा अगर हम और भी इफेक्टिव चीज़ चाहिए तो आयुर्वेदिक तेल है अणु तेल, उसकी भी 2-2 बूंदे दोनों नाकों में डालें, सुबह उठते ही और शाम को सोते हुए डाल सकते हैं। और साथ में ही अगर इसके साथ अनुलोम विलोम प्राणायाम किया जाए तो बहुत जल्दी ही ये समस्या ठीक हो जाएगी। आपको किसी भी तरह की दवाई की ज़रूरत नहीं रहेगी। एलोपैथिक दवाई लेने से जहाँ साइड इफ़ेक्ट का डर रहता है, वो एक फ़ायदा करके 10 नुकसान करते हैं। तो उन चीज़ों को छोड़ के आप इस तरह के घरेलू आयुर्वेदिक नुस्खे अपनाएंगे तो इस बीमारी से आप बच सकते हैं।